بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين خاصم الجبارين ملك الحاربين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين سيدنا المعيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد محمودنا الأحمد أبي القاسم محمد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل سيما بقي لله في الأرضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسانية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود الطاقوية والنقابة الناقوية والحيبة الأسكرية لقائم بلا حق اللهم صل على محمد وآل سب ساتھ مل کے امام سبحانہ کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعلا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات أو إن قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه ولن يضر الله شيئا سيجزي الله الشاكرين فقد قال إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام صل على محمد وآله فمن عرف فاطمة حق معرفتها فمن أدرك ليلة القدر فإنما سميت فاطمة لأنك خلق فطم عن معرفتها حاضرين مجلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میری عزیز ماں بہنیں سورہ آل عمران قرآن مجید کا 3 نمبر کا سورہ 144 نمبر کی آیت کو میں نے سنام کلام کے طور پہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اسی کے ساتھ ساتھ چھٹے امام کی ایک حدیث کو میں نے ابھی سنام کلام کے طور پہ تلاوت کی ہے آج کی مجلس کی حد تک اگر بی بی زہرا کی اگر اتنی سی معرفت حاصل کر لے ہم تو یقیناً اس مجلس کا بہت بڑا تبرک ہے ہمارے رات کے لیے چونکہ آج روز شہادت شہزادی کونین ہے لہذا فضائل مختصر ہو گئے اور مسائل انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ ہو گئے تو مختصر یہ کہ آج اتنی بڑی شہزادی کی شہادت کا دن ہے تو شہادت کے حوالے سے کوئی چیز ہم یہاں سے لے کے جائے مجلس کا بہترین ہمارے رات کے لیے تبرک بن جائے
सूरह आले इमरान की 144 नंबर की आयत में परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाता है कि वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कब्लिही रसूल, मोहम्मद सिर्फ अल्लाह के रसूल है। कद खलत मिन कब्लिही रसूल, इस मोहम्मद से पहले भी खुदा ने कई और रसूलों को भेजा। और अगर क्या अफइमाता औ कुतिला अन कलबतुम अलआकाबिकुम, अगर रसूल मर जाए या कत्ल हो जाए तो क्या तुम पीछे कदम होके पलट जाओगे। वमन यनकलब अलआकिबिही, जो पलट जाएगा अपने दीन की तरफ, वलन यजुरुल्लाह शैआ, ये पलटना अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ये वापस पलट जाना तुम्हारी जात को नुकसान पहुंचाएगा। सैयजिल्लाहु शाकिरीन, अन करीब शुक्र करने वालों को परवरदिगार आलम बेहतरीन जजा इनायत करेगा। यानी कि ये वो आयत है जो शहजादी कौनैन ने फिदक के खुतबे में बयान फरमाई थी कि बादे वफाते रसूल जो जमाना फिर गया था। और कौन शहजादी कौनैन, हम बात करते हैं शहजादी कौनैन की इस अय्याम फातिमा की मजलिसों में शिरकत करके बीबी की जात को समझने की, जबकि अगर कोई बीबी की जात को समझ ले तो मेरी जबान से नहीं चचे इमाम की जबान से। चचे इमाम कहते हैं कि फमन अरफा फातिमत हक मारिफतहा, चचे इमाम कहते अगर कोई मेरी जद्दा की मारिफत, उनकी हक की मारिफत रखते हुए मेरी जद्दा को अगर कोई पहचान ले, फमन अरफा, अगर कोई मेरी जद्दा को पहचान ले फातिमा जहरा को, तो चटे इमाम कहते हैं कि फमन अदरक लैलतुल कद्र, गोया उसने लैलतुल कद्र को दर्क कर लिया, गोया उसने शबे कद्र को समझ लिया, गोया उसने शबे कद्र को पा लिया। जबकि शबे कद्र के बारे में परवरदिगार आलम क्या कहता है, वमा अदराक मा लैलतुल कद्र, तुम क्या जानो शबे कद्र क्या है, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, ये वो रात है जो हजार महीनों से बेहतर है। और इसीलिए छठे इमाम ये कहते हैं कि इनका नाम इसीलिए फातिमा रखा गया है, वह इनका खोले को अनमारे फतेहा, इसलिए कि खलकत को जुदा कर दिया गया है बीबी जारा की मुकम्मल मारेफत हासिल करने से। तो ये अय्याम फातिमा की मजालिस में हम क्या करेंगे, आया बीबी की मुकम्मल मारेफत हासिल करना मुमकिन है, छठे इमाम कहते हैं नामुमकिन है, कोई नहीं कर सकता। हत्ता कि अगर किसी ने बीबी की मुकम्मल मारिफत हासिल कर ली तो छठे इमाम कहते हैं फमन अदरक लैलतुल कद्र, गोया उसने शबे कद्र को दर्क कर लिया, शबे कद्र को हासिल कर लिया। ये वो शहजादी कौनैन है कि जिसकी जिंदगी के 3 घंटे भी उलमा कहते अंगुष्ट बदन दान हो गए, कहते कि खुदवर फिदक को हम नहीं समझ पाए, समझ रहे इनकी शरह बयान करें, लेकिन हर मर्तबा कोई ना कोई नए मतालिब का समंदर पोषी जाए। मेरी अजीज माए बहने, हम कोशिश करेंगे कनीजान फातिमा जहरा, हम बीबी जहरा की कनीजे हैं, हम बीबी का कुर्ब हासिल करने की कोशिश करेंगे। मारिफत का पूरा समंदर है, मुकम्मल मारिफत कोई नहीं हासिल कर सकता, हम एक कतरे को हासिल कर ले तो हमारी नजात के लिए काफी हो जाएगा। इन दिनों में हम कोशिश करेंगे बीबी की मारिफत के चंद कतरे अगर हमारे दामन में आ जाए। अजीजों, आज मारिफत के लिए पहला स्टेप, सबसे पहला कदम, अगर बीबी की मारिफत हासिल करना चाहते, बीबी का कुर्ब हासिल करना चाहते, बीबी से नजदीक होना चाहते हैं, तो आज की मजलिस का और शहादत के दिन का एक ही पैगाम मैं आप लोगों को देना चाहती हूँ, न सिर्फ आपके लिए, मेरे और आप हमारे सब के लिए। दो आलिम ने अपनी किताब में इस वाक्य को बयान किया है, अल्लामा मजलिसी ने भी बयान किया है और आयतुल्ला दस्तगैबी शिराजी अलल्लाहु मकामहु, इन दोनों आलिम ने अपनी किताब में इस वाक्य को नकल किया है। वो ये बयान करते हैं कि जनाबे फिज्जा जो थी, असल में थी लंबी बहस है कि जनाबे फिज्जा कौन थी, ये हिंद की शहजादी थी या हबशा से आई थी। बहरहाल इस पर मुझे बहस नहीं करनी है कि जनाबे फिज्जा हिंद से गई थी जनाबे जहरा की खिदमत में या हबश से गई थी। बहरहाल जनाबे फिज्जा जब खिदमत शहजादी कौनैन में पहुंची तो कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन ने एक दिन आवाज दी, आवाज दे के कहा फिज्जा मुझे वजू के लिए पानी चाहिए। कोई जवाब नहीं मिला। मौला ने फिर से कहा फिज्जा मुझे वजू के लिए पानी चाहिए, कोई जवाब नहीं मिला। मौला ने तीसरी मर्तबा कहा फिज्जा मुझे वजू के लिए पानी चाहिए, कोई जवाब नहीं आया। मौला ने चाहा कि वजू के लिए हुजरे से बाहर निकले, अभी अमीरुल मोमिनीन हुजरे से बाहर निकले ही थे कि मौला का हुजरे से निकलना था, एक हातिफ गैबी की आवाज मौला के कान में आई कि ए मौला
जो वुजू के लिए आपको चाहिए ना वो आपकी दाई जानिब रखा हुआ है। मौला ने जैसे देखा तो दाई तरफ वुजू का एक बर्तन रखा हुआ था, मौला ने उससे वुजू किया। जैसे ही मौला ने वुजू किया, अमीरुल मोमिनीन के वुजू के पानी के कतरे अभी पेशानी से टपक रहे थे, मौला के हाथ अभी गीले थे कि अचानक अल्लाह के रसूल जो है वो दाखिल हुए। रसालत माब ने सलाम किया, या अली जानते हो ये हातिफ गैबी कौन था जिसने आपको आवाज दे के कहा कि ये पानी का बर्तन वुजू का आपकी दाई तरफ रखा है? अमीरुल मोमिनीन जब भी रसूल अल्लाह कोई सवाल पूछते थे ना, मौला ये नहीं कहते मुझे पता है, कहते या रसूल अल्लाह आप बताइए। जब शबे मेराज जाके आए, रिसालत माम ने पूछा था कि ए अली हालात मेराज मैं बयान करूं या तुम बताओगे, जबकि लहजे अली ने खुदा ने बात की थी, तो क्या मौला नहीं जानते थे? मौला ने कहा या रसूल अल्लाह आप इरशाद फरमाइए। और यही एक निशानी होती है तवाज़ो की। अमीरुल मोमिनीन ने कहा या रसूल अल्लाह आप बताइए ये किसकी आवाज थी? कहा कि ए अली ये जिब्राइल थे जो आवाज दे के आपको बताया कि पानी का बर्तन आपकी दाई जानिब रखा है। और जिब्राइल ये भी कहते हैं कि आप फिजा से नाराज न होना, आप फिजा से नाराज न होना। क्या वजह? इसलिए कि फिजा जो है वो हालत तहारत में नहीं थी कि आपको वुजू का पानी दे सके। अमीरुल मोमिनीन से कहा आप फिजा से नाराज न होना, क्योंकि जनाबे फिजा आज तहारत से नहीं थी लिहाजा आपको पानी न दे सकी, क्योंकि जनाबे फिजा में इतनी मारिफत थी, चाहे आई थी हिंद से चाहे आई थी हबशा से, मुझे इस पर कोई बहस नहीं है, लेकिन इतनी मारिफत थी कि ये पाक और पाकीजा तहारत का घराना है, बगैर तहारत के इस घराने का कुर्ब हम और आपको नहीं मिल सकता। तो जनाबे फिजा ने जैसे ही ये जनाबे फिजा के बारे में अमीरुल मोमिनीन ने सुना, कहते हुए आयतुल्लाह दस्तगैब शिराजी अल्लाहु मकामहू और अल्लामा मजलिसी अल्लाहु मकामहू, कहते फौरन जैसे ही मौला ने ये सुना अपने दोनों हाथों को बुलंद किया, और बुलंद करने के बाद मौला ने दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा बारिक लना फिज्जतना, हमारी फिजा परवरदिगारा ए मेरे महबूब हमारी फिजा को बाबरकत करार दे, हमारी फिजा को पाक और पाकीजा करार दे, इसको खैर और बरकत का सबब करार दे, बारिक लना फिज्जतना। जनाबे फिजा के लिए बरकत की दुआ मांगी, और कैसे हो सकता है कि मौला की दुआ परवरदिगार कभी रद्द करे? कहते हैं कि मौला की दुआओं की तासीर ये थी कि जनाबे फिजा इतनी बाबरकत थी, इल्म के हवाले से बाबरकत थी, माल के हवाले से इतनी बाबरकत थी, जिंदगी इतनी बाबरकत थी, चूंकि मुबारका बीबी की कमीज थी ना, चूंकि जनाबे जहरा का एक नाम मुबारका है बाबरकत है, तो इस बाबरकत बीबी की कमीज। और खिदमत कैसे की? खिदमत ऐसे की कि जनाबे फिजा के लिए अमीरुल मोमिनीन ने दुआ मांगी, ये कोई मामूली कमीज नहीं है। अगर आप जनाबे फिजा का तस्करा देखें, आइंदा मजलिसों में मैं आपको बताऊंगी कि जनाबे जहरा की शहादत के बाद जनाबे फिजा ने तकल्लुम बिल कुरान, कुरान की आयतों से 20 साल कलाम किया है। ये एक अलग चीज है कि इंसान कुरान का हाफिज बन जाए, लेकिन कुरान का हाफिज बनने के बाद कौन सी आयत का जवाब कब देना है, कोई पूछता था तो आयत के जरिए से जवाब देती थी। और जनाबे फिजा की नस्ल को खुदा ने कैसा बाबरकत बनाया, कहते हैं कि अल्लामा मजलिसी बयान करते हैं कि अब्दुल्ला मुबारक जो है वो हज पे जा रहा था, जब ये हज पे गया ये बयान करता है कि मैंने देखा कि पूरा काफिला आगे चला गया, एक औरत थी जिसका ऊंट जो है वो बेकार हो गया, जमीन पे बैठ गई, और ये औरत का ऊंट अब चलने की ताकत नहीं रखता था, दरमियानी रास्ते में सवारी भी रुक गई, औरत भी जमीन पे बैठ गई, सब चले गए। अब्दुल्ला मुबारक कहते मैं उस औरत के पास गया, मैं देखूं कि क्या होता है। उस औरत ने आसमान की तरफ देख के कहा महबूब मैं अपने घर में बैठी थी, मेरे दिल में तेरे घर की जियारत का शौक तूने डाला, तूने मेरे दिल में ये बात डाली कि मैं तेरे घर की जियारत के लिए आऊं, ए परवरदिगार तूने मुझे तौफीक दी, सिर्फ बात मेरे दिल में नहीं डाली मुझे तौफीक दी, मैं कदमों को आगे बढ़ाया, मैं तेरे घर की तरफ चली। अब मैं जब रास्ते में पहुंची हूँ तो दरमियाने रास्ते में मेरी सवारी ने मेरा साथ छोड़ दिया है, अगर कोई और मेरे साथ ऐसा करता, मुझे बुलाता भी और दरमियाने रास्ते में छोड़ देता, तो मैं इसकी शिकायत तुझसे करती। अब मैं इस
बात की शिकायत किससे करूं, मैं दरमियाने रास्ते में हूं। बस जैसे अब्दुल्ला मुबारक कहते हैं, उस औरत ने ये जुमले कहे, एक शुत्र सवार आया, एक शख्स नाका लेके आया। आने के बाद कहता है कि बीबी क्या तू इस नाके पर बैठ सकती है? कहा क्यों नहीं, बैठ जा। ये औरत जो है वो नाके पर बैठ गई। एक बिजली की रफ्तार से तेजी से वो नाका दौड़ा, और जैसे ही नाका दौड़ा, अब्दुल्ला मुबारक कहता है कि मैं जब खाने काबा पहुंचा, मैंने देखा वो औरत तो हम सबसे पहले खाने काबा पहुंच चुकी थी। ये औरत हम सबसे पहले जा चुकी थी और खाने काबा का पर्दा पकड़ के दुआ कर रही थी। अब्दुल्ला मुबारक कहते, खुदा की कसम, तू मुझे बता तू कौन है, मैंने रास्ते में तुझे देखा था। आप जानते बीबी जहरा की जिंदगी की तासीर तो जुदा है, बीबी जहरा की मारिफत की तासीर जुदा है। सिर्फ बीबी का नाम ले लीजिए, बीबी पर दुरूद पढ़ना, बीबी की ज़ियारत पढ़ना, बीबी के लिए तस्बीह जनाबे फातिमा ज़हरा, ये जितने भी बीबी के तवस्सुल, एक छोटा सा नाम बीबी का या फातिमा कितना मुजर्रब है। उलमा कहते असल में या फातिमा की अदद तो ज्यादा है, लेकिन नूर से नूर का रिश्ता है। नाम फातिमा लीजिए और अदद अली के, मौलाए कायनात के अदद कितने, 110। या फातिमा को अगर कोई 110 मरतबा इस इस्म को अपनी जबान पे जारी करे हर हाजत के लिए। बड़े बड़े उलमा कहते कि हमने तजुर्बा किया है बीबी के इस नाम के जरिए से, या फातिमा 110 मरतबा, नूर से नूर का रिश्ता है। नाम है शहजादी का और अदद है अमीरुल मोमिनीन के। इन दोनों अदद को और एक नाम को लेते हुए 110 मरतबा अगर कोई या फातिमा का विर्द करे, कितना आसान है। मजलिस में बैठे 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 हमने या फातिमा का विर्द कर लिया, बीबी जहरा की रूह को हदिया कर दिया। और फिर आप देखिए मेरी अजीज माँ बहनें, मुश्किल आसान होने के लिए, हाजतें पूरी होने के लिए, लेकिन खुसूसी इमाम के जहूर के लिए कि परवरदिगार अब तो अपनी आखिरी हुज्जत को भेज दे। मेरी अजीज माँ बहनें, आइए वापस पलटिए, बात कहां से चली थी, सिर्फ नाम बीबी का। अब्दुल्ला मुबारक कहता है कि ऐ बीबी खुदा की कसम तू बता कौन है, मैंने रास्ते में तुझे देखा। अब ये औरत कहती है मेरा नाम शहरा है, मेरी माँ का नाम मस्का है, और मैं फिज्जा की नवासी हूँ, मेरी नानी का नाम फिज्जा है, मेरी माँ जो जनाबे फिज्जा की बेटी थी, इसके जरिए से मुझे बीबी की इतनी मारिफत मिली कि ये खातून कहती है, ये शहरा बयान करती है कि तूने मुझे खुदा की कसम दी है, ये जो नाका तूने देखा मेरे लिए आया था ना, वो किसने भेजा था, वो बीबी फातिमा जहरा ने बेहिश्त से मेरे लिए भेजा था। ये बीबी जहरा का सदका था जो मुझे नाका मिला था हज पे जाने की सवारी के लिए। मेरी अजीज माँ बहने, इसीलिए आप देखिए अय्याम फातिमा कितनी ताकीद की जाती है, अय्याम फातिमा की मजलिसों में शिरकत की। पिछले साल मैंने पूरे अशरे में 10 दिन तक अलग अलग उलमा के बारे में बताया था। अभी हमारे रिसेंट मर्जा जो अभी है आयतुल्ला वहीद खुरासानी दामज़िल्लाहु अली, आयतुल्ला सिस्तानी दामज़िल्लाहु अली, हमारे इन मराजे का पैगाम अगर आज आप सुने अय्याम फातिमा की मजलिसों के हवाले से, ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि अय्याम फातिमा की मजलिसों में शिरकत करना चाहिए, बीबी के मसाइब में पुरसा देने के लिए मजलिसों में जाना चाहिए, मजलिसों में शिरकत करे। ये खुद बड़े बड़े उलमा अपने दरसे खारिज को छोड़ के, अपने तबलीग के कामों को छोड़ के अय्याम फातिमा की मजलिसों में शिरकत करते हैं। कौन है शहजादी फातिमा, वजह तखलीक कायनात शहजादी कौन है। इसीलिए हदीस कुदसी तो हमने कितनी बार सुनी है, परवरदिगार आलम यही तो कहता है ना, लौलाक लिमा खलकतुल अफलाक, मेरे हबीब अगर तुझे खल्क न करता तो कायनात की किसी भी चीज को मैं खल्क न करता। असल में ये हदीसे कुदसी इनकम्प्लीट है, आगे का जुमला क्या है, लौला खलकतो अली लमा खलकतो का, लौला खलकतो फातिमा लमा खलकतकुमा, ऐ हबीब अगर तुझे खल्क न करता कायनात की किसी भी चीज को मैं पैदा न करता, और ऐ अली अगर तुझे खल्क न करता तो मैं रसूल को खल्क न करता, और ऐ फातिमा लौला खलकतो फातिमा अगर मैं शहजादी फातिमा को खल्क न करता लमा खलकतकुमा, न मैं मौला को खल्क करता न मैं रसूल को पैदा करता। कायनात की तखलीक का मकसद शहजादी कौन है, और कौन शहजादी, ये वही बीबी है कि जिनकी जिंदगी को
समझना हमारे और आपके लिए एक ऐसा काम है कि यकीनन बीबी की जिंदगी के चंद पहलुओं को अगर हम अपनी जिंदगी में उतार ले, बीबी की जिंदगी के चंद पहलू में से मैंने कहा आज एक पहलू पर हम नजर डालेंगे और वो है जनाबे फिजा के लिए जो मौला ने दुआ मांगी थी, अल्लाहुम्मा बारिक लना फिज्जतना, हमारी फिजा को बाबरकत बना दे। कौन नहीं चाहता इस बज्म में, आयतुल्ला गुलपायगानी कहते हैं कि चहारदा मासूमीन आते हैं जो बज्म बीबी के नाम से होती है, कौन नहीं चाहता कि इमाम के नाम इमाम की जबान पे हमारे लिए दुआएं हो, जैसे फिजा के लिए अमीरुल मोमिनीन ने दुआ मांगी, एक दुआ हम अपने लिए करते, एक दुआ आइम्मे मासूमीन हमारे लिए करे, कौन नहीं चाहता। इसके लिए एक जरूरी बात, तहारत का ख्याल रखना, हो सके तो बावजू होके मजलिसों में शिरकत करना। एक जाहिरी तहारत है, एक बातिनी तहारत है। जाहिरी तहारत तो वजू करके हमें और आपको मिल जाएगी। इन्नमा युरीदुल्लाह की सनद है शहजादी कौनैन, कैसे हो सकता है मैं रूहानी बीमारियों में मुब्तला हूँ, बीबी का कुर्ब हासिल करना चाहती हूँ, नहीं मिल सकता अजीजों मुझे, चाहे जितनी मजलिसें सुनूं मैं, अगर दिल मेरा पाक नहीं है, इसमें हसद है, बुग्ज है, कीना है, अदावत है, दुश्मनी है, चाहे जितनी बीबी की मजलिसें सुनूं, कहां मेरे अंदर तहारत आ सकती है। मैं चाहती हूँ अइम्मे मासूमीन की जबान से मेरे और आपके लिए दुआएं निकले। तो एक जरूरी बात है जाहिरी तहारत और बातिनी तहारत, हो सके तो बावजू होके मजलिसों में शिरकत करे। दूसरी चीज ये कि अपने दिल को ताहिर कर ले, दिल को पाक कर दे। ऐ बीबी मैं आपसे करीब होना चाहती हूँ, मैं तमाम बीमारियों से जो रूहानी है उससे मैं पनाह चाहती हूँ, और अगर हमने अपने आप को पाक बना लिया तो समझ लीजिए न सिर्फ ये कि दुनिया की कामयाबी है बल्कि ये आखिरत की कामयाबी के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए कि जन्नत में सबसे बुलंद तरीन दरजे पर अहलुल बैत होगे। अहलुल बैत का कुर्ब किसे मिलेगा? जिन्होंने अपने आप को पाक और पाकीजा रखा होगा, जिन्होंने अपने आप को इन रूहानी नजासतों से और बीमारियों से दूर रखा होगा। तो मेरी अजीज माँ बहने, यही वो शहजादी कौनैन है कि जिसकी जिंदगी में एक चीज देखिए, ऐसे भी जिंदगी में बरकत के लिए बीबी मुबारका है, जिंदगी में बरकत के लिए हदीसों के जरिए से पांच अमल मिलते हैं। अगर कोई चाहता है लंबी जिंदगी गुजारे तो पहली हदीस है इमाम की कि उसे चाहिए वो हमेशा बावजू रहे। जिंदगी तो तय हो चुकी है, उम्र तय हो चुकी, लेकिन चाहता है जिंदगी बढ़ जाए तो उसे बावजू रहना चाहिए। दूसरी चीज, अगर कोई चाहता है कि उसकी जिंदगी में बरकत हो तो हदीस ये कहती है, पांच चीजों में से आज सिर्फ मैं तीन चीजें बताऊंगी। दूसरी चीज इमाम ये बताते हैं कि उसे चाहिए, जो लंबी जिंदगी चाहता है उसे चाहिए कि लड़ाई झगड़ों से अपने आप को दूर रखे। तीसरी चीज ये कि वो जियारत सैयदुश शुहदा के लिए जाए, इमाम हुसैन की जियारत के जरिए से, इमाम हुसैन की जियारत के जरिए से परवरदिगारे आलम जो है वो रिस्क में भी बरकत देता है और उम्र में भी इजाफा करता है। और इसी के साथ साथ आप अगर देखिए उम्र में बरकत के लिए, तो चौथी चीज इमाम ये बताते हैं कि चौथी चीज उम्र में इजाफे के लिए सिले रहम करना, अगर कोई सिले रहम करे तो उम्र में बरकत होती है। और पांचवी चीज अइम्मे मासूमीन की हदीस की रोशनी में कि जिसका अखलाक अच्छा होगा खुदा उसको लंबी जिंदगी इनायत करेगा, उसकी जिंदगी तूलानी हो जाएगी। आइए मेरी अजीज माँ बहने, शहजादी कौनैन के हवाले से जो शहादत की मजलिस है, मेरी अजीज माँ बहने, माओं का मजमा है। मसाइब की तरफ जाने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ, सवाल को समझ गए तो बीबी की मुसीबतों को आप समझ जाएंगे। चूंकि मैं भी एक माँ हूँ, जब से मैंने बैतुल अज़ान में शेख अब्बास से कुम्मी की ये रिवायत पढ़ी है ना, पता नहीं मेरा दिल खून के आंसू रोता है। कोई छोटे बच्चों की माँ जिंदगी से सैर नहीं होती है, खुदा न करे बीमार हो जाए, क्या कहती है, मेरे बच्चों की खातिर खुदा मुझे लंबी जिंदगी दे, बचपने में मेरे बच्चे यतीम न होने पाए। बैतुल अज़ान में लिखा है बादे वफाते रसूल, रसूल की एक लौटी बेटी बाबा की कब्र पे जाती थी और कहती थी माबू फातिमा जिंदगी से सैर हो चुकी है।
आप भी माँ हो ना, मुझे दिल पे हाथ रख के जवाब देना। छोटे बच्चों की माँ कभी जिंदगी से शेर हो जाती है। बीवी ने कहा बस बाबू, अब मैं अपनी जिंदगी से शेर हो चुकी हूँ, अब रात में जीना नहीं चाहती है। बीवी ने अपनी मौत की तमन्ना की है। जमाने ने बीवी को इतना सताया, इतना सताया। रसूल के बेटे ने हाथों को उठा के कहा, अब मेरी मौत में जल्दी कर। और एक मदिन आया, छोटे बच्चों की माँ जब दुनिया छोड़ के जाने लगे ना, मुसीबत के दिन खत्म हो गए, तेरा बाबा तुझे लेने के लिए आया है। अभी वो सबकी मुसीबतें मरने के बाद खत्म हो जाती है। रसूल के बेटे की मुसीबत मरने के बाद भी
नसीहतें करो, मेरे पास बैठ जाओ। मौला पास आके बैठ गए। शहजादी ने कहा, अली मेरी वसीयत को ध्यान से सुनो, मेरी वसीयत पे अमल करना। कहा, हाँ बीबी बताइए आप क्या वसीयत करना चाहती है। शहजादी ने कहा, अली मेरे बाद आप जिससे भी चाहे शादी कर लेना, हो सके तो मेरी रिश्ते की बहन यमामा से शादी करना। इसलिए क्या वजह बीबी ने बताई वो मैं बाद में आपको बताऊंगी। एक माँ जब बच्चे यतीम हो जाए ना, जाने लगे, एक नजर उसके घर के माहौल पे पड़ती है। अब तो माँ की ममता न मिलेगी। कोई ऐसा हो जो मेरे बच्चों को Baby।
लोगों की यतीमी पर सबको तरस आता है ना, ये बच्चे इतने छोटे थे कि सर से अमाने उतार के फेंक दिए, चाक गिरे बाहर नाले उतार दिए, जा रहे हैं बाबा को मस्जिद में बताने के लिए। लेकिन अजीब आप जानते रास्ते में जो भी मिलता था ना, इमाम हुसैन कहते सलमान सलमान हम यतीम हो गए, सलमान हम यतीम हो गए, हमारे माने हमारा सारे इससे पहले कि माला के पास पहुंचे बच्चे रास्ते में जो भी मिलता था कहते जाते थे हम यतीम। जहूर की दुआ दुनिया में मैंने बहुत सी मैयतों की मजलिसें पढ़ी है, आप जानते हैं, चेहरे से चादर को हटा के कहा जाता है आओ बच्चों आओ, माँ का आखिरी दीदार कर लो, बच्चे चीखे मार मार के रोते हैं, अब ये माँ का मेहरबान चेहरा फिर देखना नसीब न होगा। लेकिन हाय फातिमा, माला ने चेहरे से चादर हटाई कफन हटाया, आओ बच्चों बच्चे रो रहे लेकिन घुट घुट के बाबा से बुलंद रोने पर पाबंदी है, आपके रोने पर कोई पाबंदी। बड़ा अजीम था सदमा अली बहुत रोई, बना के तुरबत जहरा अली बहुत रोई, न रोए हाथों के छालों को देख कर माला, न रोई घर में रहा तीन रोज तक फाका, देखा
मौला जब कब्र बना चुके ना, बहुत रोए मौला फातिमा, अब मुझे ये दिल अच्छे नहीं लगते, अब मुझे ये लोग अच्छे नहीं लगते, फातिमा मेरा साथ छोड़ दिया, छुपा के जेर जमीन बिनते मुस्तफा को वाली किए वो बैल की सारी जमीन रुझने लगी, सारे सब्र जो टूट गए। الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّامٌ قَلْبٌ يَنْقَلِبُونَ پروردگار آئین بہتے ہوئے آنسوں کے صدقے میں ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، امام کے ظہور میں سہل و آسانی فرما، پروردگار امام کا ظہور ہو تو امام کی خدمت اور نصرت ہمیں نصیب فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع